السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العلي العظيم جناب صابر علی صاحب کے جو اس جلسے کے منیدر ہیں اور جناب قاری محمد محمد علی صاحب دعوت فرما رہے ہیں اس کے علاوہ دیگر بزرگان جہاں تشریف فرما ہے اس کے لیے کہ سب کے نام میرے ذہن میں نہیں لے رہا سب اتنا گرامی نہیں لے سکتا لیکن جتنے بھی ہمارے بزرگ جہاں تشریف فرما اسٹیج کے اوپر ہمارے سامنے جو ہمارے بزرگ ہمارے دوست ہیں بہرحال سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. بے انتہا ضروری اور اہم یہ جلسہ ہے کیونکہ جیسا کہ مقررین نے بہترین تقریریں دی ہیں بڑی خوبصورت تقریریں جانمانہ تقریریں دی کہ اس وقت آج اسلام جو ہے وہ دہشت گردی سے منسوخ کیا جا رہا ہے اور مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے وہ دہشت گرد ہیں. یہاں تک کہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ قرآن مجید سے جہاد کی آیتوں کو ہٹا دیا. یہ مطالبہ ہے کہ قرآن مجید سے جہاد کی آیتوں کو ہٹا دیا جائے کیونکہ جہاد کی آیتیں معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ دہشت گردی کی تعلیم مسلمان کو دیتے ہیں. اس کے ذریعے سے مسلمان جو ہے وہ دوسروں کے گلے کاٹتا ہے انہیں جہاد کی آیتوں کو ہٹا دیا جائے اور اسلام کو جو ہے وہ دہشت گردی سے منسوخ کیا جاتا ہے. اسلامی آتنکواد اور مسلمان دہشت گرد ان ناموں سے میڈیا آئے جو ہے وہ یاد کرتا ہے. انتہا افسوس کی بات ہے کہ اسلام جو امن کا مذہب ہے اسلام جو شانتی کا مذہب ہے اسلام کہ جس کو بھیجنے والا ارحم الراحمین ہے اور جس کا پھیلانے والا رحمت للعالمین ہے. اسلام دین رحمت ہے اسلام دین انسانیت ہے. آج بعض نادان مولویوں اور بعض نادان مسلمانوں کی وجہ سے یہ دین جو ہے وہ تام ہو گیا اور آج اس کو دہشت گردی سے منسوخ کر دیا گیا. آپ دیکھا ہوگا سنا ہوگا دو تین سال پہلے کی بات ہے کہ ایک عیسائی پادری نے اعلان کیا کہ وہ قرآن مجید کو چلائے گا قرآن مجید کو چلائے گا. جب اس سے پوچھا گیا کہ تم قرآن کو کیوں چلا رہے تو اس نے کہا اسی قرآن کو پڑھ کر مسلمان دہشت گرد بنتا ہے. یہی تو جملے تھے بڑی غلط فہمی میں ہے یہ عیسائی پادری بڑی غلط فہمی میں ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو پڑھ کر دہشت گرد بنتا ہے. تو میں کرتا ہوں کہ اگر کسی نے پڑھ لیا اس کو تو امن پسند تو ہو سکتا ہے وہ دہشت گرد کی دہشت گردوں نے قرآن پڑھا ہوتا اور واقعی پڑھا ہوتا تو دہشت گرد نہ ہو سکتا وہ آتنکوادی نہ ہو. میں نے اپنے چچا آنر کے ساری صاحب سے یہ واقعہ سنا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. بہت اہم واقعہ ہے میں پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے. وہ لندن میں تھے تو ایک ہندو پنڈت ان کو ملا اس نے اپنا واقعہ بیان کیا. اس نے بہت بہت دلچسپ بھی ہے اور بہت سبق آموز بھی ہے. واقعہ بیان کیا اس نے کہ وہ کہیں کسی جگہ پر تھا کسی ملک میں جا رہا تھا دہشت گردوں نے اس کی بس کو گھیر لیا اور اس کے بعد ایک ایک کر کے سب کو وہ اتارنے لگے اور شرط یہ رکھی کہ جو قرآن مجید کی ایک آیت میں تلاوت کر دے گا تو ہم اس کو چھوڑ دیں گے جس کا یہ ثبوت ہوگا کہ مسلمان ہوں. کیونکہ کوئی بھی کہہ دے گا میں مسلمان ہوں مجھے چھوڑ دو میں مسلمان چھوڑ دوں تو شرط نہیں لگائی کہ اگر تم مسلمان ہو تو قرآن کی ایک آیت تلاوت کرو ہم سمجھ جائیں تم مسلمان ہو تم کو ہم چھوڑ دیں. اب لوگ نیچے اترتے رہے اور وہ قرآن کی اس کو جو بھی آیت جائز تھی وہ اکتا رہا چھوڑتے رہے. اب سب دیکھ رہے ہیں پنڈت جی کیا کریں گے پنڈت جی بھی اترے اور کچھ زبان سے ادا کیا اور سیدھے چلے گئے.
सीधे चले गए और कुरान से पहले निकल गए। बाद में उन्होंने पूछा कि आप क्या कुरान को याद है? कहते मुझे वो याद है। सुनिए और से सुनिए, मुझे तो कोई कुरान की याद याद नहीं। क्या फिर आपने क्या कहा? क्या मैंने संस्कृत के श्लोक पढ़ा तो चला के वो उसको कुरान की याद समझ रहे थे। यानी दहशतगर्द उसका नाम है ये भी नहीं जानता कि कुरान है क्या। कुरान पढ़ के क्या दहशत करेगा? कुरान पढ़ा होता तो दहशतगर्द होते ही नहीं। कुरान मजीद में अम्र की तालीम है, अम्र की तालीम। इसलिए मैं करना चाहता हूँ, ये बहुत जरूरी जुमले हैं, तो करना चाहता हूँ। हमारे जवानी माशाल्लाह यहाँ पर मौजूद है कि जो कहा जाता है कि जिहाद की आयतें निकाल दी जाए, मैं चैलेंज के साथ उससे बेहतर उलमा यहाँ मौजूद है, बेहतर कुरान के आलिम यहाँ मौजूद है, मैं चैलेंज के साथ ये बात कह रहा हूँ, चैलेंज कर पूरे कुरान मजीद में जितनी भी जिहाद की आयतें हैं कहीं कुरान ने ये नहीं कहा है कि किसी पर हमला करो। पूरे चैलेंज के साथ है, कहीं नहीं कहा है कि किसी पर हमला कर दो, किसी को मार दो, किसी को खत्म कर दो, किसी को लूट लो, कहीं कब्जा कर लो। पूरे कुरान में किसी आयत में कहीं नहीं मिलेगा। क्या मिलेगा? जिहाद क्या है? जिहाद क्या है? मैंने कहा पूरे चैलेंज और दावे के साथ ही जुड़ने हैं कि कुरान में क्या है। अगर तुम पर अटैक हो, अगर तुम पर हमला हो, तो अब तुम अपना डिफेंस करो, तुम अपना दिफा करो। तो कुरान मजीद में पूरी तवज्जो रहे, कुरान मजीद में ऑफेंसिव जिहाद नहीं है, डिफेंसिव जिहाद है। दिफा का हुक्म है, हमले का हुक्म नहीं है, दिफा का हुक्म है। अगर तुम पर हमला और हमला करे तो तुम अपना दिफा करो। तो अब जो ये लोग कहते हैं कि साहब हमको जो है कहा जाए हमारे खिलाफ जिहाद की आयतें हैं, हमारे खिलाफ जिहाद की आयतें हैं, यार इन आयतों को हटा दिया जाए, तो मैं करता हूं कि कुरान मजीद में हम जितनी भी जिहाद की आयतें हैं वो हमला आवरों के खिलाफ है। अरे नहीं, बहुत ताजुब बात है जो कहना चाहता हूँ, जितनी आयतें हैं वो हमला करने वालों के खिलाफ हैं। हमला करे तो डिफेंस करो, हमला हो तो डिफेंस करो। तो जो कह रहा है कि हमारे खिलाफ है, कोई खुद अपने को हमला आवर तसव्वुर कर रहा है, खुद अपने को हमला आवर मान रहा है, तस्लीम कर रहा है, क्योंकि कुरान किसी पर हमले का हुक्म नहीं है, डिफेंस का हुक्म है। और यहां तक है कि देखो जब हमला हो तो दिफा करो, और हमला करने वाला जैसे ही सुलह के लिए हाथ फैलाए फौरन सुलह कर दो। इस्लाम सुलह का मजहब है, इस्लाम हम का मजहब है, इस्लाम शांति का मजहब नहीं। दूसरी दलील, बेहतरीन दलील कुरान मजीद की, और माशाल्लाह तमाम उलमा ने इसी फरमाया है, कुरान मजीद की आयत क्या है? इंदा फतह न लगा फतहम मुबीना, बहुत मशहूर है। ए रसूल, हमने आपको खुली ही फतह दे दी, हमने आपको खुली ही कामयाबी दे दी। ये आयत करीमा कब नाजिल हुई है? आयत करीमा कब नाजिल थी? क्या बद्र के मौके पर, क्या उहद के मौके पर, क्या खंदक के मौके पर, क्या हुनैन के मौके पर, क्या किसी जंग जीतने पर? अरे नहीं, बहुत तवज्जो, बहुत तवज्जो। जंग बदर में आपको मालूम ही है कि कुफर की ताकत बहुत थी, 1000 लोहे में डूबे हुए, और मुसलमानों की तादाद खुद 313 थी, जिनमें चंद के पास तलवारें थी, चंद के पास नैजे थे, वरना खजूर की लकड़ियां भी लिए थे, सवारियां नहीं थी उनके पास कि सवार होकर जंग कर सके, इंतहाई कमजोर ताकत थी मुसलमानों की जाहिरी तौर पर। उसके बाद मुसलमानों को फतह हुई, मगर कुरान ने फतह की सनद नहीं दी। बहुत तवज्जो चाहूंगा, कुरान मजीद ने फतह की सनद नहीं दी। मैदान उहद में शुरू में फतह हुई, बाद में शिकस्त हुई, दोबारा फिर फतह हुई, लेकिन फिर भी कुरान ने फतह की सनद नहीं।
खैबर के किले को जबरदस्त किला था उसको फतह किया, मगर फतेह की सरहद फतह की सरहद कुरान नहीं दी। जंग हुनैन में फतह हुई, फतह की सरहद नहीं मिली। बड़ी बड़ी जंगे रसूलुल्लाह ने जीती और इंतहाई नाम वाकिफ हालात में जीती, मगर कुरान ने फतह की और कामयाबी को और विक्ट्री की सनद नहीं दी। विक्ट्री की सनद कब मिली इस्लाम को, रसूल को फतह की सनद कब मिली है? जब सुलह हुदैबिया में सुलह के कागज पर दस्तखत हुई, जब सुलह हुदैबिया में सुलह के कागज पर दस्तखत हुई, उस वक्त कुरान ने सनद दी, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ए रसूल हमने आपको खुली हुई फतह दे दी। इसका मतलब यह है कि जंगों में जीतना इस्लाम की फतह नहीं है, बल्कि हम जब कायम हो जाना इस्लाम की फतह है, कायम हो जाना इस्लाम की फतह है, हम हो जाना इस्लाम की फतह है। यह है इस्लाम का खुलासा, यह इस्लाम की तालीमात का खुलासा। जंग नहीं है, अम है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आलमीन के लिए आपको रहमत बनाया है। यहाँ के ऊपर दो मिनट लेना चाहता हूँ। एक अजीब खसूसियत है, हुजूर सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अजीब खसूसियत है। उलमा तशरीफ फरमाए पूरे कुरान मजीद में रसूलुल्लाह के लिए या रसूलल्लाह इस्तेमाल हुआ या बासा इस्तेमाल हुआ। वल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिन्हुम या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा, यह लफ्ज अरसला है, यह लफ्ज बाज़ा है। दूसरे अंबिया के लिए कुरान मजीद में हमको लफ्ज जाला मिलेगा, जनाब आदम के लिए इन्नी जाहिलुन फिल अर्ज़ खलीफा, इन्नी जाहिलुन फिल अर्ज़ खलीफा लफ्ज जाला, जनाब आदम के लिए या जनाब दाऊद के लिए, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्ज़, जनाब दाऊद के लफ्ज जाला, जनाब ईसा के लिए इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब व जअलनी नबिया, लफ्ज जअला जनाब ईसा खुद अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, व जअलनी नबिया जनाब इब्राहिम के लिए इन्नी जअलुका लिन्नास इमामा, अरे तवज्जो रहे हैं, इन्नी जअलुका लिन्नास इमामा लफ्ज जअला इस्तेमाल हुआ, मगर रसूलुल्लाह के लिए इन मानों में कहीं भी लफ्ज जअला इस्तेमाल नहीं हुआ है, कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ। या लफ्ज बासा है या लफ्ज अरसला है, क्या फर्क है मानो में, क्या फर्क है? जाला के मानी है बनाना, जाला के मानी है बनाना, और बासा और सला के मानी है भेजना, जाला के मानी है बनाना और बासा और सला के मानी है भेजना। जो चीज नहीं होती है वो बनाई जाती है, जो चीज पहले से मौजूद होती है वो भेजी जाती है। इसका मतलब ये है कि किसी बारगाह में बहसियत नबी मौजूद थे जहां से भेजे जा रहे हैं, बमार सल्लाह का हमने भेजा, बहसियत नबी कहीं से कहीं पर मौजूद थे किसी बारगाह में जहां से भेजे जा रहे हैं। जाड़ा के मानी बनाना, बसा सला के मानी भेजना, बस यही फर्क है और अंबिया में और हमारे इस आखिरी नबी में, कि वो पैदा होकर नबी बने थे, ये नबी बनकर पैदा हो गए। लिहाजा अब दो तरह के पोस्टर आप देखते होंगे, एक पोस्टर में लिखा होता है मीलाद मुस्तफा और एक पोस्टर में लिखा होता है मीलाद नबी। जो ये अकीदा रखते हैं कि 40 बरस के सिर में नबी बने वो मीलाद मुस्तफा करते हैं, और जो कहते हैं पैदाइशी नबी है क्या मीलाद नबी होता है? नबी बनकर पैदा हुए हैं, पैदा होकर नबी नहीं बने। यह है खसूसियत हुजूर सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप एक बात के जल्दी से, क्योंकि जाहिर है कि अगरचे मौत की पाबंदी मुझ पर नहीं लगाई गई, मगर खुद मैं अपने को पाबंद समझता हूँ। तो अब एक वाक्य मशहूर जो है सरासे कि दीन जो
अल्लाह ने सनद दी है कि आप आलमी के लिए रहमत हैं, हुजूर गुजर रहे हैं। मशहूर वाक्य है, आपने जरूर सुना होगा, जो कहा जाता है कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला और जबरदस्ती फैला और रसूलुल्लाह के एक हाथ में तलवार रहती थी एक हाथ में कुरान मजीद, उसके खिलाफ ये वाक्य जो है तारीख में दर्ज है कि आप तशरीफ ले जा रहे हैं एक बहुत बूढ़ी खातून और वो एक भारी मश्क लिए हुए अपने कंधे पर, पुराने ज़माने में जब पानी ज़खीरा करने के लिए चमड़े के बड़े बड़े थैले बनाए जाते थे जिसको मश्क कहा जाता है, आज भी आपको पुराने देहातों देहातों में सब मश्क मिल जाएगी। वो अपने पुष्प लादे हुए जा रही थी, बूढ़ी औरत थी, कमर झुकी हुई उसकी, चला नहीं जा रहा था। रसूलुल्लाह और सहाबे किराम साथ साथ थे, जैसे रसूलुल्लाह ने उसको देखा आप दौड़ कर आगे बढ़े और उसकी मश्क उसके कंधे से उठाकर अपने कंधे पर रखी। असहाबे किराम दौड़े कि अल्लाह के रसूल हमें इजाज़त दीजिए, हम उठा लेंगे, हमें इजाज़त दीजिए, हम उठा लेंगे। रसूलुल्लाह ने फरमाया नहीं दीदी, मैं ले जाऊँगा, मैं खुद ले जाऊँगा। उस खातून से कहा कि भाई आप बताइए आप कहाँ रहती हैं, उसने अपना घर बताया। वो आगे आगे औरत बूढ़ी औरत पीछे पीछे अल्लाह के रसूल मश्क उठाए भारी मश्क। जब अपने दरवाजे पर पहुंची तो उसने कहा ये जवान अभी मश्क मुझे दे दो, मेरा घर आ गया। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया नहीं नहीं बहुत भारी, आप ये बताइए घर में कहाँ रहती हैं, तो वहाँ तक पहुँचाऊँगा। वो जगह उसने बताई, रसूलुल्लाह ने मश्क वहाँ पर रख दी। उसके बाद वो रसूलुल्लाह जाने लगे, वो रसूलुल्लाह उसको पहचानते ना, रसूलुल्लाह को पहचानती थी, कोई वाकिफियत नहीं थी। उसने कहा कि ए जवान तुमने मेरी ये खिदमत की, तो मेरे पास कोई रकम नहीं है, कोई पैसे वैसे नहीं है, तो मैं मंजूरी के तौर पर तुम्हें दूँ, हाँ बतौर शुक्रिया तुम्हें बहुत नेक मशवरा देना चाहता हूँ, एक नेक मशवरा तुम्हारी भलाई के लिए देना चाहता हूँ। रसूल ने कहा बिल्कुल बिल्कुल फरमाइए, क्या कहना चाहते हो? क्या देखो हमारे इलाके में एक बहुत बड़ा जादूगर आ गया है, बहुत बड़ा जादूगर आ गया, इतना बड़ा जादूगर है कि जिस पर वो जादू करता है वो उसका दीनदीदा हो जाता है और अपना दीन धर्म मतलब छोड़ देता है और उसका धर्म अपना मतलब त्याग देता है, बड़ा उसका जादू है। लिहाजा उससे उसके करीब न जाना, उसका नाम है मोहम्मद, उस जादूगर का नाम है मोहम्मद, उसके करीब न जाना तुम, देखो वरना वो भी तुम पर जादू कर देगा अपना और तुम भी अपना बाप दादा की मतलब छोड़ सकते। तो रसूल ने फरमाया कि आपके इस मशवरे पर अमल करना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। ओ खातून बिगड़ गई, कहने का भाई इतना नेक मशवरा तुम्हारी भलाई के लिए मैं दे रहा हूं और तुम करो मुमकिन नहीं है। क्या कैसे मुमकिन नहीं है? क्या जिस मोहम्मद से दूर जाने का आप मशवरा दे रही है वो मोहम्मद तो खुद मैं ही हूं। ये सुनता था सकते में आ गई, मजबूत हो गई, तुम ही मोहम्मद हो, तुम ही मोहम्मद हो, कहा मैं ही मोहम्मद हूं। और उसके जुमले सुन लीजिए, वो जो कहते हैं तलवार के जोर से इस्लाम फैला, उसके जुमले सुने, वो कहती है कि मेरे रिश्तेदार देख रहे थे कि मुझसे मश्क नहीं उठ रही है मगर कोई मदद के लिए नहीं आया, मेरे कबीले वाले देख रहे थे कि मुझे सहमत हो रही है मगर कोई मदद के लिए नहीं आया, मगर तू तो फौरन आ गई, न ये पूछा मुझसे कि मैंने तुम्हारा कलिमा पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, मुसलमान हूं या नहीं हूं, तुमने फौरन बगैर पूछे हुए मेरी मदद की, अब मुझे पता चला कि तुम्हारा जादू क्या है, अब मुझे मालूम हुआ कि तुम्हारा जादू क्या है, तुम्हारा जादू तुम्हारा अखलाक है, तुम्हारा जादू तुम्हारा किरदार है। बस यही सूफिया निगरान की भी तालीम और यही उनका भी जादू है, अपने किरदार के जरिए से, अपने अखलाक के जरिए से, अपने हुस्न अखलाक के जरिए से उन्होंने दीन को फैलाया है। इसीलिए महबूब इलाही का कौल मैं यहाँ के ऊपर हजरत निजामुद्दीन औलिया के जिनकी बारगाह में यहाँ पर जो देखी उनसे सुबह उनका कौल है मैं लिख के आया लाया हूँ, उसमें लिखा है कि न किसी को तलवार के जरिए मुसलमान बनाया जा सकता है। हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया इरशाद फरमा रहे हैं कि न किसी को तलवार के जोर पर मुसलमान बनाया जा सकता है, न ज़बानी तरतीब से मुसलमान बनाया जा सकता है। अगर किसी को मुसलमान बनाना है तो किरदार के जोर पर बनाओ, किरदार के जोर पर, किरदार तलवार ज़बान से ज्यादा मुअसर होता है, इसमें मखनातीसी कशिश होती है किरदार के, जिस तरह से मखनातीस लोहे को अपनी तरफ खींच लेता है इसी तरह से किरदार गैरों को अपनी तरफ खींच लेता है।
लिहाजा अपने किरदार में मकदसी सी सिफत पैदा करो ताकि दूसरों के इतिहास में भी इंकलाब बर्पा हो जाएगा और उनके अमल में भी इंकलाब बर्पा हो जाएगा। और दूसरा बड़ा कीमती जुमला पहले खुद अपने को मुसलमान बनाओ फिर किसी दूसरे को मुसलमान बनाओ। महबूब भाई साहब तो हम ये तो देख लेंगे हम खुद भी मुसलमान है या नहीं है फिर दूसरे को हम मुसलमान बनाए। अब एक पता नहीं लतीफा है कि माफिया है, एक पठान साहब ने किसी से उनकी लड़ाई होगी पठान की तो उससे मजबूर का गुस्सा है तो उन्हीं ने उसको अपने पटक दिया उठा के सीने में चढ़ गए कल कलमा पढ़ करे माँ उससे कहकर पढ़ करे माँ। अब दूसरे लोग जमा हो गए उन्होंने सबसे कहा कि अरे इसके जान में जाने के लिए कह दो जो कह रहे हैं जरूरी थोड़ी है मान ही लो तो। अच्छा उसने कह दिया अच्छा था पठान साहब कलमा पढ़ाई मुझे कलमा बताइए मैं कलमा पढ़ने में तैयार हूँ। जैसे उसने कहा सीने से उतर के टहल गए लोगों ने कहा भाई तो कलमा पढ़ने के लिए तैयार था वो तो कह रहा है कलमा पढ़ाई कहा मुझे खुद याद होता तो बताता तो यही फरमान है महबूब भाई पहले अपने को खालिस मुसलमान बनाओ फिर दूसरे को इस्लाम की दावत दो फिर दूसरे को इस्लाम की दावत दो। ये है और वाकयात है आप देखें। हाँ इस पर ये बात हुई कि भाई तसव्वुफ कहाँ से बना मुश्तक कहाँ से अभी गुफ्तगू बहुत बड़ी इसमें बहसें हैं कि मुश्तक कहाँ से तसव्वुफ कहाँ सूफ से मुश्तक है या काहे से मुश्तक है। तो यहाँ पर शेख बुअली रुतबानी उनका एक औरत में पेश करना चाहता हूँ उन्होंने फरमाया इस बहसों में न पढ़ो कि तसव्वुफ कहाँ से मुश्तक है बस यूँ समझो कि जो सारे मामला में साफ हो वही सूफी शरीयत भी है तरीकत भी है और हकीकत भी है। इस पर बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई हैं बड़ी बड़ी बहसें की गई है शरीयत और तरीकत और हकीकत। लेकिन यहाँ के ऊपर भी एक मशहूर सूफी का और कहना चाहता हूँ के इरशादात नबवी का नाम है शरीयत। इरशादात नबवी का नाम है शरीयत अफाल नबवी का नाम है तरीकत अफाल नबवी का नाम है तरीकत और अहवाल नबवी का नाम है हकीकत। जो नबी का जाहिरी और बातनी तौर पर पहरा हो वो शरीयत पर भी अमल कर रहा है तरीकत पर भी अमल कर रहा है हकीकत के दर्जे में ये फौल है। इसी तरह से कोई मशहूर कौल हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के जिसमें तीन सिफतें पाई जाती हों वो इस हकीकत को जान लेंगे अल्लाह उसे दो सकता है कि सखावत दरिया की तरह हो शफ़क़त सूरज की तरह से हो खाक सारी जमीन की तरह से। और आपने इत्तेहाद की बेहतरीन मिसाल दी है ख्वाजा गरीब नवाज ने इत्तेहाद की बेहतरीन मिसाल दी है कि आपने फरमाया कि आंखें दो होती हैं मगर बीनाई एक होती है। आपने इरशाद फरमाया आंखें दो हैं मगर बीनाई एक होती है। ये नहीं होता एक आंख कुछ देख रही हो दूसरी आंख कुछ देख रही हो दोनों मिलती हैं तब इंसान को बीनाई मिलती है। तो जिस तरह से आंखें मुतहद हैं उसी तरह से मुसलमानों को मुतहद उसी तरह से सूफियों के मानने वालों को मुतहद होने चाहिए। इंशाअल्लाह 25 बजे का ऐलान हुआ पहली मरतबा तारीख में ये कॉन्फ्रेंस हो रही है वहाँ पर तमाम सूफी उलमा भी और शिया उलमा भी उनको किताब दी लखनऊ में और इंशाअल्लाह बहुत भारी तादाद वहाँ पर लोग जमा होंगे इंशाअल्लाह और ये तारीखी इंशाअल्लाह ये कॉन्फ्रेंस होगी। आप यहाँ के तमाम हजरात जो हैं उनको भी हम दावत देते हैं कि उसमें कॉन्फ्रेंस में जो 25 को लखनऊ में मुनद होगी उस पर आप हजरात जरूर शिरकत फरमाएँ। एक बजे तमाम दोनों के बारिश शुरू हो जाएगी आप तमाम हजरात को दावत है। अब मैं आखिरी तौर के ऊपर आखिरी जुमलों के तौर पर मैंने जो ख्वाजा गरीब नवाज के चंद जुमले हैं
ये हीर जुमले नहीं बल्कि हीरे जवाहरात हैं, बेश कीमत मोती है, बेश कीमत मोती है, जवाहरात हैं ये, इनकी कदर होना चाहिए आज भी। जो आपने इरशाद फरमाया कि एक दरवेश के लिए क्या बातें जरूरी हैं, एक सूफी के लिए क्या बातें जरूरी हैं, आपने इरशाद फरमाया कि उसमें नौ बातें पाई जाना जरूरी है, नौ बातें पाई जाना जरूरी है। वो दौलत कमाने से बचता है, अब गरीब नवाज कह रहे हैं कि जो दौलत कमाने से बचता हो, किसी से कभी उसने उधार न लिया, दूसरी सिफत यह है। तीसरी सिफत यह है कि अगर सात पापों से भी हो तो किसी से तस्करा न करेगा। तीसरी सिफत उन्होंने बयान फरमाई दरवेश सूफी की कि अगर सात पापों से भी हो तब भी किसी को वो मदद के लिए न बुलाए और किसी से मदद न मांगे, किसी को कभी बद्दुआ न दे। ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं कि कभी किसी को बद्दुआ न दे, अगर कोई उसे बहुत ज्यादा तकलीफ भी पहुंचा रहा हो तब भी बारगाह इलाही में कहे कि पालने वाले इसको नेक अमल की तौफीक, उसको नेक हिदायत कर, बद्दुआ न दे। ये इरशाद फरमा रहे हैं बद्दुआ न दे। अगर बेहतरीन कपड़ा बेहतरीन खाना मयसर हो तो उसको दूसरे दिन के लिए बाकी न रखो, जो बचे वो बांट दो, जो बचे वो गरीबों में बांट दो। कम बोलो,